बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक ऐसी मरीज़ा मेरे पास मेरे शिफा खाने में इलाज मुआवजा के लिए आई, जिसके नाखून ख़राब थे, एड़ियाँ फटी हुई और खांसी थी। दीगर तकलीफ़ दे अलामात के अलावा ये बड़ी बड़ी अलामात 3 थीं। सभी लोग जानते हैं कि मर्ज़ एक ही होती है, लेकिन अलामात मुख्तलिफ होती हैं। तो ये मर्ज़ क्या थी, मैंने तशख़ीस की तो ये गुद्दी उलाती मर्ज़ थी। नब्ज़ जो है ज़ीक थी, तवील थी, दरमियान में थी। और ये बहुत बार बता चुका हूँ कि ऐसी नब्ज़ को गुद्दी उलाती नब्ज़ कहेंगे। मैंने जो इस मरीज़ का इलाज किया, असाबी गुद्दी मिलैयन, एक गोली सुबह दोपहर शाम। असाबी गुद्दी त्रियाक, एक गोली सुबह दोपहर शाम। अक्सीर हल्दी, एक गोली सुबह दोपहर शाम। लौ ख्यार शंबर, नीम गर्म पानी 1 कप लेकर उसमें 1 चम्मच डालकर मिक्स कर लें, सुबह और शाम खाली पेट खाने के लिए तजवीज़ किया गया। ये 4 अदविया उसे दी गई। अल्लाह के लुत्फ़ व करम से मतवातर दवाई खाने से नाखून के जो ख़राबी थी वो भी दूर हो गई, एड़ियाँ जो फटी हुई थी वो भी नॉर्मल हो गई। खांसी तो 1 हफ़्ते में जाती रही। बाकी अलामात के लिए 3 महीने इलाज जारी रखा गया। तो अल्लाह के लुत्फ़ व करम से नाखूनों की ख़राबी भी दुरुस्त हो गई और एड़ियाँ जो फटी हुई थी वो भी दुरुस्त हो गई। तो अब इलाज मैंने बताया है असाबी गुद्दी मिलैयन। इसका नुस्खा है सुहागा 70 ग्राम, मलाठी 70 ग्राम, रहमत चीनी 40 ग्राम, शीर मदार 5 ग्राम। तीनों अदविया को अच्छी तरह अलग-अलग ग्राइंड करके तोल के उनका वज़न करें। फिर उन्हें मिला लें। मिलाकर 5 ग्राम उसमें शीर मदार डालकर खर्ल करें। आधा घंटा कम से कम ज़ोरदार हाथों के साथ खर्ल करें। ये होगी असाबी गुद्दी मिलैयन। इसकी डोज़ है 1 गोली सुबह दोपहर शाम। असाबी गुद्दी त्रियाक, हल्दी 15 हिस्से, शीर मदार 1 हिस्सा। यानी अगर हल्दी 15 ग्राम हो तो शीर मदार 1 ग्राम होगा। इसी रेशो से आपने जितनी ज़्यादा बनानी हो तो उस 3 गुना करनी हो तो दोनों को 3 से ज़रब दे लें। 5 गुना करनी हो तो 5 से, 10 गुना करनी हो तो 10 से। तो इसको हल्दी को साफ़ सुथरा करके ग्राइंड कर लें। फिर उसमें शीर मदार डालकर आधा घंटा खूब खर्ल करें ज़ोरदार हाथों के साथ। ये तैयार है असाबी गुद्दी त्रियाक। 250 ग्राम के मिलीग्राम के 250 ग्राम के कैप्सूल भर लें, 250 मिलीग्राम के, या काली मिर्च के बराबर गोलियां बना लें। 1 गोली सुबह दोपहर शाम। अक्सीर हल्दी, रीठा 1 हिस्सा, हल्दी 3 हिस्से। दोनों को अच्छी तरह साफ़ सुथरा करके ग्राइंड कर लें। नखोदी गोलियां बना लें। 1 गोली सुबह दोपहर शाम। लौ ख्यार शंबर, इसमें सौंफ 100 ग्राम, मलाठी 100 ग्राम, अनाब 100 ग्राम, लसूड़ियाँ 100 ग्राम। इन तमाम अदविया को तोड़ फोड़ कर साफ़ सुथरा करके एक बार धोकर इनको जो है 3 किलो पानी में भिगो दें रात को। सारी रात ये भीगी रहें, सुबह इसको पकाएं।
इतना पकाएं कि 3 किलो में से पानी 1.5 किलो रह जाए, आधा पानी रह जाए। फिर उतार कर रख लें। जब ये नीम गर्म रह जाए तो फिर उसे खूब हाथों से मसलें, खूब मसलते रहें और फिर उसके बाद हाथों में वो दवाई लेकर खूब निचोड़ते जाएं। निचोड़ कर दवाई को बाहर फेंक दें और पानी को ले लें। वो जो पानी है उसमें फिर गुदा अमलतास 375 ग्राम जो है वो डाल के एक बार जोश दे लें। जब वो नीम गर्म रह जाए उसे अच्छी तरह मलें, मल कर कपड़ छान कर लें अब, ताकि उसमें कोई ज़र्रा, कोई रेशा, कोई कख वगैरह किसी दवाई का मौजूद ना रहे। और कपड़ छान करके उसमें 1.5 किलो चीनी डालें। 1.5 किलो चीनी डालकर जो है उसे लौ के, जो मधुन से ज़रा पतली होती है, लौ के क़याम के मुताबिक तैयार कर लें। ये तैयार है लौ ख्यार चंबर। ये 1 कप पानी में 1 चम्मच बड़ा चावल खाने वाला डाल के मिक्स कर लें नीम गर्म पानी में। सुबह खाली पेट और शाम को असर के वक्त इस्तेमाल करें। तो ये बहुत ही अच्छा मरकब है गले की ख़राबी के लिए, दमा के लिए, खांसी के लिए। बहुत मरूफ़ है और मेरे यहाँ बहुत मामूल है इसके इस्तेमाल का। मैंने पहले बताया 15-20 शीशियाँ रोज़ाना इसकी मेरे दवाखाने पे लग जाती हैं। तो ये है नाखूनों की ख़राबी, एड़ियों का फटना और इसके साथ खांसी हो तो इसका इलाज जो कि पूरी तरह से कामयाब हुआ और ये हदिया नाज़रीन है।